Hello students, grade 10 students. Okay, now we are going to learn economics chapter number 3, money and credit. Everything we are going to deal in this chapter is related to money, banking, credit system and deposits, everything which every bit of term which revolves around money, right? Money and credit. So let us move ahead. Okay, so this is just a starting of the slide. It says the other form in which people hold money is a deposits with banks. So where do people generally keep their money, which they think it is safe to keep it? Of course, bank is the safest place for to deposit our money over there. At any given point of time, people need only some currency for their day-to-day needs. So we need money, we need our currency for every bit of at every bit of time in our life. So without money we are incomplete and we are not able to do our day-to-day activities. Even to wash our face we need a soap, right? And for that soap we have to buy it from the market by purchasing it, right? By paying for it. So we need money for little things. So without money we are nothing. Okay, so workers who receive their salaries at the end of each month have extra cash at the beginning of the month. Obviously, any worker who gets his or her payment at the end of the month, in the beginning of the next month, the worker has ample of amount in his hand, right? So what do they do? What do people do with this extra cash? Ye extra cash rakhte kahan pe hain ye log, right? So they deposit it with the banks by opening a bank account in their name. So bank mein jaake apne naam se log khata kholte hain aur usme wo money deposit kar dete hain jo extra money hai unke paas. So banks accept the deposits and also pay an interest rate on the deposit. When the money is deposited into the bank, what does a bank do? Bank pays an interest rate on the deposit to the depositor. Depositor ko uske deposit ke hisab se usko interest pay kiya jata hai from the bank. So this is the advantage of keeping your money or depositing your money in the bank. Instead of keeping your money in your houses, you should deposit it in the bank. In this way, people's money is safe with the banks and it earns an interest. So banks they earn interest out of this money, and also the depositor, right? So people also have the provision to withdraw the money as and when they require. It is not necessary when once you deposit the money you cannot withdraw. There is a facility in each and every bank. When you deposit money and you need it, you can withdraw the money as and when you require, right? So there is a facility. Since the deposits in the bank accounts can be withdrawn on demand, these deposits are called demand deposits. Why these deposits are called demand deposits? Because you can withdraw money or withdraw the deposit on demand. That is why it is called demand deposit. Kabhi bhi aap agar aap demand karte ho to usko aap withdraw kar sakte ho, isliye usko demand deposits kehte hain, right? Okay, so demand deposits offer another interesting facility. So one facility is that you can withdraw your money from demand deposits at any time as you require, right? There is another facility by the demand deposit. What it is? It is this facility which lends it the essential characteristic of money, that of a medium of exchange. Now what is this medium of exchange? You would have heard of payments being made by checks instead of cash. आपने चेक्स के बारे में सुना होगा. आजकल लोग चेक से ज़्यादा करते हैं. नाउ देर इज़ अ न्यू फैसिलिटी, नाउ ऑनलाइन बैंकिंग फैसिलिटी. सो नो नीड टू साइन द चेक एंड ऑल, इट इज़ नॉट नीडेड ओवर देयर. बट बिफोर ऑनलाइन बैंकिंग फैसिलिटी कुड हैव कम और कुड हैव इंट्रोड्यूस टू द पीपल, बिफोर दैट इट वॉज अ चेक फैसिलिटी विच वॉज दी अनदर एडवांटेज ऑफ अ डिमांड डिपॉजिट. Okay, so here in check transaction, actual cash is not needed, right?
perform payment through check, the payer who has an account with the bank makes out a check for a specific amount. जिसको payment करना है payer को, जिसको payment करना है और उसका खाता अगर उस bank में है तो वो check sign करके उसके ऊपर amount भर के जिस भी बंदे को pay करना है उसका नाम उस check पे होना चाहिए, उसका bank account उस check पे होना चाहिए, right? And the amount, exact amount which the payer has to pay to the person who needs it, right? तो वो check आप bank में जमा कर दो, उस बंदे के अकाउंट में उतना अमाउंट जमा हो जाएगा. नाउ विदाउट इन दिस ट्रांजैक्शन कैश, डायरेक्ट कैश इज नॉट इन्वॉल्व, द मनी इज ट्रांसफर, व्हाट आई शुड से, इट इज ट्रांजैक्टेड फ्रॉम वन बैंक टू अनादर थ्रू चेक, राइट? सो दिस इज द एडवांटेज ऑफ डिमांड डिपॉजिट. दस वी सी दैट डिमांड डिपॉजिट शेयर द एसेंशियल फीचर्स ऑफ मनी. The facility of checks against demand deposits makes it possible to directly settle payments without the use of cash. The same thing I explained you. Since demand deposits are accepted widely as a means of payment along with currency, they constitute money in the modern economy. So it is like checks are like money, right? So there is a transaction between two people where one person is paying, the another person is getting the money, but here cash is not involved, but money is paid, transacted through checks. So it constitutes money in the modern economy. Check bhi ek money ke barabar hi hai, right? Because we use it to transact money. This one. The modern forms of money currency and deposits are closely linked to the working of the modern banking system. So ये modern form का जो money है, currency हम जिसको बोलते हैं, right? And the deposits are closely linked to the working of the modern banking system. इसका banking से क्या ताल्लुक है और bank इन दोनों की वजह से कैसे work करती है, right? That we are going to see. So modern form, before that let us deal with modern forms of money. Modern forms of money, तो पुराना क्या था, नया क्या है? Modern forms of money. So modern forms of money, today we called it currency. हमारा रुपया, हम उसको करेंसी बोलते हैं. इंडियन करेंसी इज डिफरेंट, दुबई करेंसी इज डिफरेंट, अमेरिकन करेंसी इज डिफरेंट, यूके करेंसी इज डिफरेंट, ऑस्ट्रेलियन करेंसी इज डिफरेंट. सो ईच एंड एवरी कंट्री हैज़ इट्स ओन करेंसी. सो आर करेंसी इज रुपीज, राइट? रुपी और रुपीज. सो इंडियन करेंसी कैन बी इन द फॉर्म ऑफ notes or can it can be in the form of coins. So we all know this, right? So unlike the things that were used as money earlier, modern currency is not made of precious metals such as gold, silver and copper. What earlier used to happen when the currency was not introduced to the people, there was a barter system, if you remember. In this barter system, when people wanted something, they have to exchange. Now when we go to market today and if I need to buy a pin, so I have to pay certain amount to the shopkeeper. So us amount ke exchange mein mujhe wo jo bhi us pin ka price hoga, wo price mein agar dungi, wo currency agar main us shopkeeper ko dungi to hi wo mujhe exchange mein mujhe pin dega. ये सिस्टम पहले तो नहीं थी. सो व्हाट अर्लियर यूज्ड टू हैपन, बार्टर सिस्टम. व्हेन पीपल दे हैड मार्केट्स दैट टाइम, इफ अ पर्सन गोज टू बाय फिश इन द मार्केट, देन द पर्सन हु विशेस टू बाय फिश फ्रॉम द पर्सन हु इज सेलिंग द फिश और फिशरमैन, ही हैज़ टू गिव सर्टन मेजर वीट, देन जोआर, बाजरा, राइस और वट एवर थिंग, precious thing made out of metal such as gold, silver, right, bronze, copper, उनकी चीज़ें वो exchange करते थे. फिश के बदले ये लो ले लो, या कोई धान भेजता था तो धान के बदले ये दूसरे सब्जियाँ देता था. It was the exchange of
things, not the money. Currency was not involved earlier, so it was known as barter system. But nowadays, the currency which we are using, it is not made out of any precious metal like gold, silver and copper. After the barter system, people started using coins, silver coins, gold coins, bronze coins, and they started buying the things using those coins. But now what kind of coins we have? We have coins made out of metals like steel. Steel se hi banta hai na aaj ka coin. To wo itna mehenga nahi hota hai. Our currency is not that much costlier, but it has value. नोट भी है वो, उसका कागज़ अलग से तैयार होता है, अलग कागज़ के इस्तेमाल से नोट्स तैयार होते हैं, बट चीपर मटेरियल से तैयार होता है, बट हमारी करेंसी को बहुत ज़्यादा वैल्यू है, इसीलिए तो लोग भागते हैं ना पैसों के पीछे, राइट? फर्दर, द मॉडर्न करेंसी इज़ विदाउट एनी यूज़ ऑफ इट्स ओन. कुछ भी उसका इस्तेमाल, हम बड़े सी बड़ी चीज़ खरीदने के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये खुद के इस्तेमाल के लिए कहाँ यूज़ होती है, राइट? उसका खुद का इतना कॉस्ट नहीं है, लेकिन वैल्यू ज़रूर है. इट हैज़ इट्स ओन वैल्यू, राइट? सो व्हाई इज़ इट एक्सेप्टेड एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज व्हेन अर्लियर पीपल हैड सो मेनी कॉस्टलियर थिंग्स लाइक कॉइन्स, गोल्ड कॉइन्स, सिल्वर कॉइन्स विद देम, एंड दे एक्सेप्टेड इट एज देयर मीडियम ऑफ एक्सचेंज, राइट? सो व्हेन वी आर यूजिंग नाउ द करेंसी विच वी आर यूजिंग नाउडेज, इट हैज़ नो कॉस्ट ऑफ इट्स ओन. उसकी कोई ज़्यादा ये भी नहीं, फटी नोट कोई ज़्यादा लेता नहीं है, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती है. देन व्हाई वी हैव एक्सेप्टेड इट एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज, क्यों हमने एक्सेप्ट किया है? द रीज़न इज़ इट इज़ एक्सेप्टेड एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज बिकॉज द करेंसी इज़ ऑथोराइज्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ द कंट्री. हमारी कंट्री के गवर्नमेंट ने उसको ऑथोराइज्ड किया है कि यही करेंसी इंडिया की है, इसके सिवाय आप किसी भी तरह का कोई भी या को गोल्ड कॉइन देके ये इसकी उसका ये ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हो, कोई भी परचेसिंग नहीं कर सकते. इफ़ यू वांट टू परचेस एनीथिंग यू हैव टू यूज़ इंडियन करेंसी इन इंडिया, राइट? ओके. इन इंडिया द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इश्यूज़ करेंसी नोट्स ऑन बिहाफ ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कौन इशू करता है इंडियन करेंसी? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. इफ यू हैव ऑब्जर्व्ड एनी नोट और कॉइन, इट इज़ रिटन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. उसी की यहाँ से हमें वो नोट बन के आते हैं, वो इशू करते हैं. अगर उनकी सिग्नेचर उस पर नहीं होती है तो वो नोट असली नहीं मानी जाती है, राइट? सो ओनली रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हैज़ अ राइट टू इशू द इंडियन करेंसी. As per Indian law, no other individual or organization is allowed to issue currency. Reserve Bank of India के अलावा अगर कोई और individual या organization notes issue करता है या currency issue करता है तो उस पर सख्त कार्रवाई की जा सकती है, की जाती है, क्योंकि आपको कोई अधिकार नहीं है, वो अधिकार सिर्फ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को है, राइट? ओके. नाउ फर्दर, द लॉ लीगलाइजेस द यूज ऑफ रुपी एज अ मीडियम ऑफ पेमेंट दैट कैन नॉट बी रिफ्यूज इन सेटलिंग ट्रांजेक्शन इन इंडिया. सो लॉ हैज़ लीगलाइज द यूज ऑफ रुपी इन आर कंट्री एंड यू कैन नॉट रिफ्यूज दैट. यू हैव टू पे द अमाउंट इन रुपी, द अमाउंट इन इंडियन करेंसी, राइट? यू कैन नॉट गो टू द मार्केट एंड गिव अ गोल्ड कॉइन, सिल्वर कॉइन टू द शॉपकीपर टू परचेस एनीथिंग. यू कैन नॉट डू द ट्रांजेक्शन, इवन द शॉपकीपर वॉन्ट टेक इट, राइट? सो आपको जितना उस चीज़ का दाम है वो आपको इंडियन करेंसी में ही पे करना है, किसी और चीज़ में नहीं. नो इंडिविजुअल इन इंडिया कैन लीगली रिफ्यूज़ अ पेमेंट मेड इन रुपीज़. आपको वो रुपीज़ में ही लेना होगा, भैया कौन इनकार करेगा, आजकल तो सबको ज़रूरत है पैसों की. सो नो वन वुड रिफ्यूज़ टू टेक द मनी और टू पे द मनी इन इंडियन करेंसी और रुपी. द रुपी इज़ वाइडली एक्सेप्टेड एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज. नाउ लोन एक्टिविटीज़ ऑफ बैंक्स पार्ट वन. लोन एक्टिव, बैंक की लोन एक्टिविटी होती कैसे, उसका पार्ट वन डील करते हैं. व्हाट डू द बैंक्स डू विद द डिपॉजिट्स विद विच दे एक्सेप्ट फ्रॉम द पब्लिक? इनिशियली इन द इन व्हेन आई स्टार्टेड विद दिस चैप्टर, वेयर डू पीपल डिपॉजिट मनी, वी हैव लर्न दैट, राइट? पीपल डिपॉजिट देयर मनी इन द बैंक. देन व्हाट डू बैंक, व्हाट डज बैंक डू विद दैट डिपॉजिट? बैंक करती क्या है उस पैसे का? देयर इज एन इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म एट वर्क हियर.
बहुत ही इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म है बैंक का, राइट. बैंक्स कीप ओनली अ स्मॉल प्रपोर्शन ऑफ द डिपॉजिट्स एज कैश विद देमसेल्व्स. उस डिपॉजिट्स में समझो 100% का डिपॉजिट हुआ है बैंक में, उसमें से थोड़ा सा हिस्सा बैंक अपने पास रखती है और बाकी का हिस्सा उसका क्या करती है. Banks in India these days hold about 15% of their deposits as cash. If you can observe the picture over here, 100% का circle है, right? उसमें से 15% है जो bank अपने पास रखती है. 85% जो है वो किसको जाता है, वो जाता है जो loan की इच्छा से bank में आते हैं, जिनको loan चाहिए. तो उस डिपॉजिट हमारे डिपॉजिट्स में से जो हम डिपॉजिट करते हैं मनी, उसमें से 15% बैंक अपने पास रख लेता है और 85% जो ज़रूरतमंद है, दोज हु आर नीडी, हु नीड मनी, हु आर इंटरेस्टेड इन टेकिंग लोन्स फ्रॉम द बैंक, दोज पीपल दे गेट दी लोन और मनी फ्रॉम द बैंक, राइट. दिस 85% इज केप्ट एज अ प्रोविजन टू पे द डिपॉजिटर्स हु माइट कम टू विदड्रॉ मनी फ्रॉम द बैंक ऑन एनी गिवन डे. ये जो 15% है ना, ये 15% भी बैंक अपने पास क्यों रखती है, बिकॉज इफ एनी डिपॉजिटर विशेज टू विदड्रॉ मनी फ्रॉम द बैंक, देन बैंक शुड हैव सर्टन अमाउंट ऑफ कैश विद इट, राइट. सो टू पे दैट कैश टू पे द डिपॉजिटर्स वट एवर अमाउंट दे नीड फ्रॉम देयर अकाउंट, तो उनको देने के लिए बैंक अपने पास ही 15% का कैश रखती है. ओके. सिंस ऑन एनी पर्टिकुलर डे ओनली सम ऑफ इट्स मैनी डिपॉजिटर्स कम टू विदड्रॉ कैश, द बैंक इज एबल टू मैनेज विद दिस कैश. ये 15% काफ़ी है बैंक को, अपने डिपॉजिटर्स कभी भी आके विड्रॉ कर जाते हैं उनको पे करने के लिए. देन बैंक्स यूज़ द मेजर पोर्शन ऑफ द डिपॉजिट टू एक्सटेंड लोन्स. ये जो मेजर प्रोपोर्शन है 85% का, ये लोन के लिए ये अमाउंट रखी जाती है. देर इज़ अ ह्यूज डिमांड फॉर लोन्स फॉर वेरियस इकोनॉमिक एक्टिविटीज़. बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए लोन लिया जाता है, राइट. टू बिल्ड हाउस, टू बाय न्यू व्हीकल, और फॉर एजुकेशन पर्पस, टू गो फॉर फॉरेन ट्रिप पर्पस, पीपल दे टेक लोन, राइट. सो लोन इज, देयर इज अ ह्यूज डिमांड फॉर लोन्स फॉर वेरियस इकोनॉमिक एक्टिविटीज. बैंक्स मेक यूज ऑफ द डिपॉजिट्स टू मीट द लोन रिक्वायरमेंट ऑफ द पीपल. तो ये 85% जो है वो लोन के लिए बैंक इस्तेमाल करती हैं. Banks mediate between those who have surplus funds, that is the depositors, and those who are in need of these funds, that is borrower. So bank is a mediator, bank acts as a mediator. Mediator means ek beech ka link hai bank, kiske beech ka, jinke paas bahut zyada money hai jo deposit karte hain, aur वो जिनको ज़रूरत है जो लोन लेते हैं, तो इनके बीच में बैंक एक लिंक का काम करती है. लोगों से जिनको डिपॉजिट करना है वो उनके पैसे वो डिपॉजिट करके लेती है, अपने पास रखती है, और जिनको ज़रूरत है उसी डिपॉजिट में से वो उनको लोन देती है, राइट. सो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन लोन इज़ ग्रेटर देन द रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट. जो लोन लेते हैं उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है रखा गया है बैंक्स की तरफ से, और जो डिपॉजिट करते हैं उनके लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है. ओके. सो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन लोन माइनस रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट इज इक्वल टू इनकम ऑफ द बैंक. आपने कभी सोचा है कि बैंक वाले जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको इनकम कैसे कहाँ से बैंक अवेलेबल कराती हैं? हमारे ही पैसों से तो उनका इनकम होता है, राइट. हाउ इट मैनेजेस, हाउ बैंक मैनेजेस इनकम ऑफ द एम्प्लॉय, बैंक एम्प्लॉयज़, राइट. सो वट एवर रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन लोन, वो ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट लेती है बैंक, वो पैसा जो जमा होता है उसमें से माइनस करो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट. जो डिपॉजिट करते हैं पैसे, जो उनको रेट ऑफ इंटरेस्ट जो जाता है वो माइनस करके जितना भी मनी बचता है, दैट मनी बिकम्स द सैलरी ऑफ द बैंक एम्प्लॉयज, राइट. दैट विल बी द इनकम ऑफ बैंक. A large number of transaction is in our now in our now day to day. I'm so sorry. A large number of transactions in our day to day activities involve credit in some form or the other. आजकल क्रेडिट बहुत इस्तेमाल किया जाता है हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में. क्रेडिट मीन्स लोन. व्हाट डू यू मीन बाय क्रेडिट? क्रेडिट मीन्स लोन. क्रेडिट और लोन रिफर्स टू एन एग्रीमेंट इन विच द लेंडर सप्लाइज द बोरोवर विथ मनी
goods or services in return for the promise of future payment. ये क्या है, credit system क्या है, ये loan credit system होता क्या है? In this system, the person who is supplying money, जो पैसा देने वाला है, वो उसके exchange में एक तो वो पैसा चाहता है future में, या तो फिर कोई goods चाहता है, चीज़ें चाहता है, या फिर services चाहता है किस के इसमें इन फ्यूचर पेमेंट के इसमें, इसको बोलते हैं क्रेडिट या लोन. ओके, वी आर गोइंग टू सी विद द एग्जांपल ऑफ मनोज. ओके, इट इज़ फेस्टिवल सीजन 2 months फ्रॉम नाउ एंड द टॉय मैन्युफैक्चरर मनोज ही has received an order from a large trader in town for 2000 toys to be delivered in a month time. So, अब से 2 महीने बाद फेस्टिवल आने वाला है और मनोज को एक बड़ा ऑर्डर मिला है एक बड़े ट्रेडर से, उसको 2000 टॉयज बनाए. मनोज कौन है, एक टॉय मैन्युफैक्चरर है, राइट, वो टॉयज बनाता है और उसको 2000 टॉयज का एक ऑर्डर मिला है बड़े ट्रेडर से. तो मनोज क्या करता है, टू कंप्लीट द प्रोडक्शन ऑन टाइम. एंड व्हाट इज द टाइम स्पैन फॉर मनोज टू कंप्लीट द ऑर्डर, विद इन अ मंथ, एक मंथ के अंदर वो 2000 का टॉयज उसको बना के देना है. टू कंप्लीट प्रोडक्शन ऑन टाइम मनोज हैज़ टू हायर अ फ्यू मोर वर्कर्स फॉर द वर्क. नाउ ऑर्डर इज लार्ज, राइट, 2000 टॉयज इज नॉट द लेस, व्हाट डू आई कॉल इट, कम नहीं है किसी से, राइट, बहुत ज़्यादा बड़ी वाली ऑर्डर है. सो ही हैज़ टू हायर फ्यू वर्कर्स फॉर द वर्क. फर्दर ही हैज़ टू परचेस द रॉ मटेरियल. नाउ इफ़ यू आर मैन्युफैक्चरिंग समथिंग, यू नीड द रॉ मटेरियल, आपको रॉ मटेरियल की ज़रूरत लगेगी. सो टू मीट दीज एक्सपेंसेस मनोज ऑब्टेन लोन्स फ्रॉम 2 sources. नाउ टू बाय द रॉ मटेरियल यू शुड हैव अ कैपिटल विथ यू. नाउ इन वॉट वे मनोज अरेंजेस फॉर द कैपिटल फॉर द रॉ मटेरियल. ओके, first he asked the plastic supplier to supply plastic now and promises to pay him later. This is also a credit system. So kya kiya manoj ne, jis plastic se wo toys banane wala hai, jo wo plastic supplier hai uske paas manoj pehle jata hai aur usko bolta hai abhi mujhe plastic supply karo, aap jaisa mera payment ho jayega main aapko baad mein aapke plastic ka paisa de dunga. Okay, he has a deal with this person, plastic supplier. Second, he obtains loan in cash from the large trader as advance payment for 1000 toys with a promise to deliver the whole order by the end of the month. और जिस बड़े ट्रेडर ने उसको ऑर्डर दिया है 2000 टॉयज का, वो उसके पास जाता है और 1000 टॉयज का हिसाब, यानी एडवांस पेमेंट, 1000 टॉयज का एडवांस पेमेंट वो उससे लेता है और प्रॉमिस करता है कि आपका पूरा ऑर्डर इस महीने के अंत तक पूरा हो जाएगा. तो वहाँ से लिए एडवांस उसने, रॉ मटेरियल भी उसने अरेंज कर लिया ये प्रॉमिस करके कि वो उसको बाद में पे करेगा, या जिससे ऑर्डर मिला उसके पास से एडवांस पेमेंट, यानी 2000 का 50% उसने एडवांस ले लिया, राइट, एंड ही प्रोमिसज टू डिलीवर द ऑर्डर ऑन टाइम. एट द एंड ऑफ द मंथ मनोज इज एबल टू डिलीवर द ऑर्डर, मेक्स अ गुड प्रॉफिट एंड रीपे द मनी दैट ही हैड बोरोड. और जिससे उसने बोरो किया है मनी, जैसे प्लास्टिक सप्लायर को, तो उसका वो पैसा वापस कर देता है और डिलीवरी टाइम पे करता है और उसका प्रॉफिट भी हो जाता है एंड ही इज एबल टू रीपे द मनी. In this case, Manoj obtains credit to meet the working capital needs of production. ना ही उसने किसी money lender से ये पैसा लिया है, right? इसको बोलते हैं credit system. पैसा लेके promise करके अपना order पूरा करके पैसा कमा के जिससे पैसा लिया उसको वापस देना. This is how the transaction takes place in the credit system. The credit helps him to meet the ongoing expenses of production, complete production on time, and thereby increase his earnings. Credit therefore plays a vital and positive role in this situation. So this is why credit is very important and vital, and it plays positive role in this situation. यहाँ पे उसको वो डेप्थ में नहीं गया, ना उसको नुकसान हुआ, कुछ नहीं, सब चीज़ें टाइम पे हो गई. Right, now we have another example, that is Savitri's problem. Savitri, she is a small farmer who grows groundnut on her 3 acres of land. Right, she takes a loan from the money lender to meet the expenses of cultivation, hoping
दैट हर हार्वेस्ट वुड हेल्प रीपे द लोन. वो जो लोकल मनी लेंडर है उसके पास जाके वो पैसा उधार लेके आती है, लोन के तौर पर लेके आती है, और प्रॉमिस करती है कि जैसे ही उसका उसकी फसल अच्छी हो जाएगी उसकी कमाई के बाद वो अपना ये पैसा चुकता कर देगी, रीपे करेगी. Midway through the season, the crop is hit by pest and the crop fails. So, क्या हो जाता है midway में, यानी अच्छी चल रही है फसल लेकिन बीच में ही उसके धान को या उसके खेत में कीड लग जाती है, पेस्ट लग जाती है, एंड द क्रॉप फेल्स. दो सावित्री स्प्रेज हर क्रॉप्स विद एक्सपेंसिव पेस्टिसाइड्स, इट मेक्स लिटिल डिफरेंस. वो एक्सपेंसिव पेस्टिसाइड्स लेके आती है, उसके लिए भी पैसा खर्च करती है, लेकिन बट देर इज़ नो यूज़ ऑफ इट, राइट. शी इज़ अनेबल टू रीपे द मनी लेंडर एंड द डेप्ट ग्रोज ओवर द ईयर इन टू अ लार्ज अमाउंट. इसकी वजह से टाइम पे वो पैसा वापस नहीं कर पाती क्योंकि उसके खेत से कुछ ज़्यादा उगा ही नहीं, तो वो बेचेगी क्या और कमाएगी क्या और कैसे अपना लोन वापस करेगी. सो विद इन अ ईयर there was the debt over her into a large amount within the year. एक साल के अंदर उसके सर पे बहुत सारा बड़ा कर्जा हो गया. Next year, Savitri takes a fresh loan for cultivation, but the earnings are not enough to cover the old loan. तो इस टाइम पे वो बैंक से वो कर्जा लेती हैं, लेकिन whatever profit she earned this time, उससे वो बैंक का कर्जा तो चुका पाती है, लेकिन जो पुराना जो मनी लेंडर का है वो चुकता नहीं कर पाती, उसका टेंशन उसके सर पे. सो फाइनली व्हाट शी डिड, शी इज कॉट इन डेप्थ, शी हैज़ टू सेल अ पार्ट ऑफ द लैंड टू पे ऑफ द डेप्थ. इसकी वजह से उसको अपनी ज़मीन का छोटा सा टुकड़ा बेचना पड़ता है, एंड देन शी वॉट एवर मनी शी गेट्स आउट ऑफ दैट शी पेज टू द मनी लेंडर, एंड शी has to she is in debt, you know, उसको नुकसान झेलना पड़ता है इसकी वजह से. So this is the example of the to take the money from the local money lender. इसका यही नुकसान होता है, आप ये दिमाग में रखो, कभी भी लोन लेना है तो बैंक से ही लो, बिकॉज इट इज़ ऑथोराइज्ड वन, एंड वट एवर रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक दे ऑफर यू, यू आर प्रिटी अवेयर ऑफ दैट वट इज़ द रूल टू हैव द रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर लोन. और मनी लेंडर्स का क्या है, वो अपने मन से इंटरेस्ट लगाते हैं और इन लोगों का फ़ायदा लेते हैं जिनको इनका नॉलेज नहीं होता है, राइट. सो दिस इज़ द एग्जाम्पल. नाउ टिल यूर आई एम गोइंग टू teach you, and we are going to learn the remaining part of the chapter in our next video. Please understand the meaning, whatever concepts we have dealt in this video, and please mark the important points in your textbook and refreshers as well, and try to understand it and watch the video again if you have not understood. Leave your comments in the comment section so that I will come to know how many of you have watched the video. Till then, bye.